एक छोटा सा गांव था। सब लोग अपने कामों में व्यस्त थे। अचानक गांव में गैस ब्लास्ट हो गया। धमाके के साथ आग और धुआं फैल गया। लोग घबराकर भागने लगे। कई लोग घरों में फंस गए, लेकिन कुछ बहादुर गांव वाले बिना डरे आग में फंसे लोगों की मदद करने लगे। इसी बीच रेस्क्यू टीम पहुंची और पानी की बौछार से आग पर काबू पाने लगी। गांव वाले और रेस्क्यू टीम ने मिलकर बच्चों, बूढ़ों और घायल लोगों को सुरक्षित निकाला। आखिरकार कई जिंदगियां बच गईं और आग शांत हो गई। सीख यही है, जब इंसान साहस और सहयोग से साथ खड़ा होता है तो सबसे बड़ी मुसीबत भी हार जाती है। अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।